Yes, in your paper, all of you attempted well, but there are few students who were not able to score high. So better luck for the next time. Let me tell you, accounting and bookkeeping are totally different. Most of the students, they wrote mean same. How can they be same? मैंने बोला था wherever the bookkeeping ends, accounting starts. So accounting is a wider term and bookkeeping is a narrow term. Bookkeeping is an old concept and accounting is a modern concept, which is including summarizing, classifying, interpreting and communicating the data. And that communication of the information to the interested parties is the last step of accounting cycle as well. Most of the students, they wrote interpretation and analysis, that is wrong. So this was the second question, which is the last step of accounting as a process. मैंने सिखाया होगा आपको, accounting cycle है, तो उसमें last step कहाँ पे है? Communication है, जो data आपने बना लिया उसे communicate भी तो करना है, interested parties की form में. और बड़ी-बड़ी companies, how do they communicate? They prepare the annual report. Like you appear for the exam, PT1, PT2, half yearly, yearly, and then we communicate the overall result to your parents. So that is the last step. By presenting that annual report, means annual report card of you people to your parents. So communication is always the last step, right? So C option was correct. Accounting measures the business transactions in terms of dash units only, monetary units only. Even aur jyada defined language likhna chahte hain, to quantitative. जिन्होंने मॉनेटरी लिखा मैंने ठीक ही करा है. क्वांटिटेटिव मींस न्यूमेरिकल टर्म्स, न्यूमेरिकल यूनिट्स भी ठीक हो सकता था. और जिन्होंने मॉनेटरी के स्पेलिंग कहीं उन्हें गलत लिखे हैं, सी द राइट स्पेलिंग, कहीं उन्हें मनी लिखा फिर टरी लिख दिया, साथ में मनी के पूरे स्पेलिंग लिखे, इट्स नॉट लाइक दिस. दिस इज एन भाई, दिस इज मॉनिटरी, दिस इज एम, मॉनिटरी यूनिट ठीक है, न्यूमेरिकल यूनिट, क्वांटिटेटिव यूनिट, तीनों वर्ड्स ठीक है. अमाउंट पेड और पेएबल अगेंस्ट परचेज ऑफ गुड्स, जब आपने सामान खरीदा तो आपका एक रेगुलर खर्चा है, रेकरिंग नेचर का खर्चा है, जो भी खर्चे बार बार होते हैं उन्हें रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहते हैं भाई. सो ए ऑप्शन इज करेक्ट. देन सेल इज रिकॉग्नाइज्ड एज रेवेन्यू, जब आपने सेल कर दी तभी उसे रेवेन्यू मानना है, चाहे पैसे मिले हैं या नहीं, क्योंकि क्रेडिट सेल भी तो होती है. सो बी ऑप्शन वॉज करेक्ट इन दिस क्वेश्चन. एट द पॉइंट ऑफ सेल और परफॉर्मेंस ऑफ सर्विस, ठीक है, when you serve someone or when you sell something to someone, that is the time when sale is recognized as revenue, because sale can be credit as well. The nature of capital is a liability. Yes, true, that is an internal liability. Business is liable towards the businessman. Fall in the value of non-current assets like machinery, like furniture, like fixture, like plant, theek hai, ye sare non-current assets hain, building. नॉन करंट एसेट्स की वैल्यू में जब डाउनफॉल आता है तो उसे डेप्रिसिएशन कहते हैं. डेप्रिसिएशन की स्पेलिंग भी कई बच्चों ने गलत लिखे, सी द राइट स्पेलिंग, बीइंग कॉमर्स स्टूडेंट्स टर्मिनोलॉजी की स्पेलिंग आपको आने चाहिए. दिस इज द राइट स्पेलिंग ऑफ डेप्रिसिएशन. मोस्ट ऑफ यू राइट आई आफ्टर आर, दिस इज ई बाई डेप्रिसिएशन, राइट, दिस इज द राइट स्पेलिंग. Dash concept in accountancy recognizes two aspects of transaction. For every debit there is reverse credit. That is double entry system or dual aspect concept. Dual, ये maximum बच्चों का ठीक है. Determine the missing amounts on the basis of accounting equation. So that was A, that is asset is equal to liability plus cap, that is capital. So assets he was giving me in the equation, liabilities were missing and the capital is this. So can't you calculate liability? Very easy, it is 2000, 8000 left hand side जाके deduct हो जाएगा. So liabilities का answer आएगा 2000, right? Come to the next. When goods are sold on credit, the seller prepares invoice. Yes, true है. अगर मैं लिखती seller prepares cash में हो तो false होता. उधार वाला बेचा गया सामान, उसके लिए हमेशा invoice बनता है भाई. So it was true. Come to the 11th question. यहाँ पे हर बच्चे ने गड़बड़ी करी है. मतलब whatever was required, nobody has written. Discuss the golden rule related to personal accounts with appropriate example. तो पर्सनल अकाउंट के सभी ने रूल लिख दिए, सजा के रियल अकाउंट भी लिख दिया और नॉमिनल भी लिख दिया. आई हैवंट आस्क्ड, तीन नंबर में मैं तीनों तो नहीं पूछूंगी. पर्सनल अकाउंट का लिखना है डेबिट द रिसीवर, क्रेडिट द गिवर. इट इज रिलेटेड टू पर्सनल अकाउंट ऑफ ह्यूमन बींग्स, ऑफ आर्टिफिशियल पर्सन एंड इवन फॉर रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट. तीनों पर्सनल अकाउंट की रेफरेंस देनी है, फिर एग्जाम्पल लिखनी है. कईयों ने लिख दिया राम पेट तो श्याम,
तो एंट्री कर दी, राम अकाउंट डेबिटेड टू श्याम, गलत, राम की बुक में आएगी श्याम टू कैश, श्याम की बुक में आएगी राम टू कैश, ठीक है। मतलब एक पार्टी के लिए वो बंदा क्या है, डेटर है, दूसरी पार्टी के लिए पहले वाला बंदा क्रेडिटर। हाउ कैन यू राइट योर नेम इन योर बुक्स ऑफ अकाउंट्स? राम अपनी बुक में अपना नाम थोड़ी ना लिखेगा, श्याम अपनी बुक में कभी भी अपना नाम नहीं लिखेगा। दिस इज द रूल, यू विल ऑलवेज बी गिविंग द रेफरेंस ऑफ अदर पार्टीज नेम। और रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट की एग्जांपल्स भी देनी थी, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, प्रीपेड एक्सपेंसेस, एक्रूड इनकम्स, इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, तो तीन में से तीन मिलने थे। आगे चलते हैं, डिस्कस द फॉलोइंग प्रिंसिपल्स विद सुटेबल एग्जांपल्स। इसमें भी एग्जांपल्स मिसिंग है, मेरे को लगता है एयरफोन वगैरह लगाए होंगे, कोई आंसर बोल रहा था नेट से देख के और आप लोगों ने एज इट इज उसे चेपी कर दिया। बहुत कम बच्चे ऐसे हैं जो चीटिंग वाले मेरे को लग रहे हैं, अदरवाइज मोस्ट ऑफ यू अटेम्प्टेड वेल ऑन योर ओन, राइट। तो ऐसी चीजों में इंडल्ज नहीं हो, अल्टीमेटली प्लस टू के पेपर आपको खुद ही देने हैं, स्कूल खुलने शुरू हो गए हैं और जो आपके आगे वाली टर्म भी होगी वो भी स्कूल में ही होगी, ठीक है, ऑफलाइन होगी। सो बी ऑनेस्ट फॉर योर स्टडीज एट लीस्ट। फर्स्ट वॉज गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट। एज पर दिस कॉन्सेप्ट इट इज अज्यूम दैट बिजनेस इज नॉट गोइंग टू शट डाउन इन द नियर फ्यूचर। बिजनेस इज हैविंग एन इनडेफिनेट लाइफ, business is going to run for an indefinite time period. And an example is ki kya hai, differentiation between capital and revenue expenditure, charging of depreciation, treatment of prepaid expenses etc. theek hai, so many examples are there. ye sari examples hi to mere ko ye batati hain ki businessman ye maan ke chalta hai ki aane wale time mein business band nahi hoga, tabhi to wo depreciation laga ke paisa jodna shuru karta hai aur usko lagta hai ki 10-15 saal tak मेरी ये मशीनरी चलेगी, फिर ये पुरानी हो जाएगी और मेरे को नई खरीदनी होगी, तो वो अभी से पैसा जोड़ना शुरू कर देता है, बिकॉज ही अज्यूम ही इज ऑप्टिमिस्टिक दैट हिज बिजनेस इज गोइंग टू रन फॉर एन इनडेफिनेट टाइम पीरियड, दैट इज गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट। मैचिंग कॉन्सेप्ट, रेवेन्यूज आर टू बी मैच विद द एक्सपेंसेस ऑफ दैट पर्टिकुलर ईयर, जिस साल की इनकम है उसी साल के एक्सपेंसेस होने चाहिए, एंड दैट आर टू बी मैच इन ऑर्डर टू कैलकुलेट प्रॉफिट और लॉस। और इसमें मैक्सिमम बच्चों ने वही टेबल बनाया जो मैंने सिखाया था, तीन सालों का डाटा, ईयर ईयर्स, और जिन्होंने क्लास में नहीं सुना, टीचर के नोट्स नहीं नोट किए थे, उनको पता ही नहीं चला क्या एग्जांपल देनी है क्योंकि बुक में एग्जांपल्स नहीं है। प्रॉफिट और लॉस, एनी ईयर यू कैन टेक 18, 19, 20, 21, हियर यू कैन टेक 2 लाख इनकम, 1,50,000 इनकम, 1,70,000 इनकम। व्हाई आई एम रिड्यूसिंग द इनकम, क्योंकि कोविड टाइम 19, 20 एंड 2021, राइट। सो एक्सपेंसेस आर 180, एक्सपेंसेस आर 120 एंड हियर बाय द एक्सपेंसेस आर 190। इन दोनों सालों में प्रॉफिट हुआ 20,000 प्रॉफिट पी, 30,000 प्रॉफिट पी, 20,000 लॉस, नेगेटिव। नेगेटिव फिगर हमेशा अकाउंट में एल है, ब्रैकेट में लिखते हैं, स्मॉल ब्रैकेट में। तो जिस साल की इनकम थी उसी साल का खर्चा है, इन ऑर्डर टू नो द एग्जैक्ट प्रॉफिटेबिलिटी लेवल ऑफ द बिजनेस। रेवेन्यू ऑफ अ पर्टिकुलर ईयर इज टू बी मैच विद द एक्सपेंसेस ऑफ दैट ईयर ओनली, इन ऑर्डर टू नो द ट्रू पिक्चर ऑफ द बिजनेस। दिस इज व्हाट वी कॉल मैचिंग कॉन्सेप्ट, एंड दिस एग्जाम्पल यू आर सपोज टू गिव। देन नेक्स्ट टू टर्म्स वर ऑल्सो वेरी इजी, फिर एग्जाम्पल्स नहीं थी। In accountancy, for every term, you are supposed to give the example in order to get full marks, in order to complete your answer. Debtors. These are the persons to whom we sold the goods on credit basis. These are the persons who owe to the business. For example, goods of rupees 20,000 sold on credit to Rohit. So Rohit is our debtor in this case. बस इतना सा लिखना, ठीक है? Then we have BR, that is bills receivable. These are the documents which are to be signed by our debtors, whereby they promises to pay the money a specified amount after a specified time period or on a specified day. ऐसे bills, ऐसे document जिसको sign करते हैं हमारे debtors, जिसमें वो promise करते हैं एक particular time period के बाद हमें पैसा देने को। तो BR हमारी asset होते हैं, current asset, ठीक है। कईयों ने बड़ी अच्छी एग्जांपल दी कि टोटल ट्रेड रिसीवेबल्स निकालने के लिए बीआर और डेटर्स को ऐड कर दिया जाता है, तो वो रिसीवेबल्स होते हैं। व्हाट डू यू मीन बाय, फॉर एग्जांपल रोहित साइंड अ बीआर,
whereby he promised to pay us 20,000 rupees after the expiry of 15 days, after the expiry of 1 month. So in that case, that document which is signed by Rohit is named as DR. What do you mean by cash memo? It is basically a document or a source document, or it is a bill which is being received or being issued whenever the cash transactions are there. You give the bill to your customer whenever you are making cash sales. You receive the bill means cash memo whenever you are purchasing the goods on cash. Then I ask from you to prepare its format. Cash memo ka format ke do number the, meaning ka 1 mark tha. It shows the detail of the transaction. So aapko iska format banana tha bhai. Upar gold letter mein aapne cash memo likhna tha. Phir aapne business house ka naam likhna tha. मेरे माइंड में एकदम से स्ट्राइक हुआ जनता इलेक्ट्रॉनिक्स. नंबर ऑफ आइटम्स या क्वांटिटी, डिटेल, रेट एंड अमाउंट. यहां पे क्वांटिटी, डिटेल ऑफ द ट्रांजैक्शन या पर्टिकुलर्स भी लिख सकते हो, रेट पर यूनिट और अमाउंट. कईयों ने ऐसे बना के बस छोड़ दिया, फिल नहीं किया. फिल करना था भाई. मैंने क्वेश्चन में पूछा क्या है, ड्रॉ एंड फिल इट्स स्पेसिफाइड फॉर्मेट विद योर ओन इमेजिनेशन. ठीक, कईयों ने अच्छा बनाया. टू कीबोर्ड्स, एट द रेट ऑफ 1500 ईच, सो 3000. 7 माउस, प्रो डॉट के कंपनी का नाम अगर माइंड में आ जाता है तो वो लिख दो. फॉर एग्जाम्पल 450 ईच, 7 से मल्टीप्लाई करके अमाउंट लिखो, 0, 35, 3, 28 और 3, 31. टोटल करो 0, 5, 1, 6. उसके बाद मैंने सिखाया था सारे स्टेप्स करके आना. लेस टीडी, दैट इज ट्रेड डिस्काउंट एट द रेट ऑफ 10%. 6115 5 3 55 5535. फिर उसमें एड जीएसटी, ठीक है, सीजीएसटी, एड एसटीएसटी, वो आपकी इमेजिनेशन है. एट द रेट ऑफ 5% ईच, दोनों का सेम परसेंटेज हो. फिर ग्रैंड टोटल लिखोगे, और जब ग्रैंड टोटल आ जाएगा तो नीचे ई एंड ओ ई लिखना है लेफ्ट हैंड साइड पे. Errors and omissions excepted. Exceptional cases में error और omissions होने की possibility है. और इस तरफ sign होंगे authorized signatory के. वो आपका clerk हो सकता है, वो manager हो सकता है. जिन्होंने ये दोनों terms नहीं लिखी तो भी मैंने आधा या एक number काटा है. जिन्होंने performa बनाया लेकिन fill नहीं किया, फिर मैंने आधा या डेढ़ number काटा है. So accordingly I checked and I gave you the score, right? Calculate the total assets if. ये भी इसी था क्वेश्चन भाई, अकाउंटिंग इक्वेशन का था या मिसिंग वैल्यू का. यू कैन टेक देखो जी, टोटल एसेट्स निकालने हैं. मैंने क्या करवाया हुआ आपको, ए माइनस एल इज इक्वल टू सी, राइट? सो एसेट्स आर क्वेश्चन मार्क. एसेट्स को एज इट इज ही लिख देते हैं. Is equal to C plus capital, or sorry, C plus L. This is L by. I should write like this way. This is L. This is L. Right? Ab capital hamare paas hai. That is opening capital 40,000. Isme profit add hota hai, aur profit kaise nikalta hai? Abhi sikhaya matching concept mein. Revenue mein se expenses minus kar do. 50 mein se 40 minus kiya, that is 10,000. So closing capital aapki aayi 50,000. फॉर्मूला में पुट करिए 50,000. लाइबिलिटीज आर ओनली क्रेडिटर्स आर आर लाइबिलिटी, करंट लाइबिलिटीज. तो ये मैक्सिमम बच्चों ने ठीक किया 75,000. कईयों ने कोई जीरो एक ज्यादा लगा दी, एक कम लगा दी. यू नीड टू बी वेरी केयरफुल व्हेन यू कॉपी द आइटम्स फ्रॉम द क्वेश्चन पेपर, राइट? सो दिस वॉज योर 15th क्वेश्चन. अकाउंटिंग इक्वेशन का देखिए, अकाउंटिंग इक्वेशन ऊपर टॉप हेडिंग लिखना होता है आपको.
it's for day serial number, then it is for particulars. This is A minus L is equal to C. Assets minus liabilities is equal to cap means capital. पूरा लिखोगे आप. So Mohit Kumar started business. यहाँ पे आप wording लिख लोगे. Cash आया 50,000. Liabilities nil है, चाहे nil लिख दीजिए चाहे dash डाल दीजिए. And the capital is again 50,000. Draw the line in amount column only, not in particulars column. So first entry done. पहले सबकी ठीक है. सामान दो तरह का खरीदा तो दो तरह का स्टॉक आया, लेकिन उसको स्टॉक को स्टॉक ही मानना है. एक के कारण कैश गया, दूसरे के कारण लाइबिलिटी बढ़ी. गुड्स परचेज ऑन कैश, तो अब कैश आपका कितना हो गया 40,000. स्टॉक हुआ आपका 10 प्लस 40 50,000 का. एसेट्स का टोटल हो गया 90. क्रेडिटर्स बने, नाम नहीं लिखा क्रेडिटर का तो ना सही, यू विल बी कॉलिंग इट क्रेडिटर. क्रेडिटर्स आर 40,000. कैपिटल में कोई चेंज नहीं आया, सो अकाउंटिंग इक्वेशन इज मैचिंग वंस अगेन. 90,000 माइनस 40,000 अगेन इट इज इक्वल टू कैप एंड कैपिटल इज इन फ्रंट ऑफ यू, दैट इज 50,000. सेकेंड भी मैक्सिमम बच्चों ने ठीक ही किया है. रेंट दो तरह का है भाई, वन इज पेड एंड अदर इज पेएबल. तो जो पे कर दिया है वो कैश में से कम कर दीजिए, जो नहीं पे किया वो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस है, वो कैपिटल में से माइनस होगा, और जो एक्चुअल एक्सपेंस है वो भी कैपिटल में से माइनस होगा. लेट मी सॉल्व इट फॉर यू. कैश 6,000 से कम करो, 34 रह गया. स्टॉक इज सेम 50,000. यहां तक एसेट का टोटल बना 84,000. क्रेडिटर्स आर सेम और रेंट पेएबल आपकी लाइबिलिटी भी तो बना. रेंट पेएबल जो अभी पे नहीं किया, दैट इज योर लाइबिलिटी 6,000. सो योर लाइबिलिटीज आर 46,000. वॉट अबाउट योर कैपिटल? कैपिटल अभी चल रही है 50. दो तरह के खर्चे बीच में से माइनस करिए 12, 38,000. चेक इट. 38 प्लस 46 अगेन इट इज इक्वल टू द ग्रैंड टोटल ऑफ योर एसेट, दैट इज व्हाट 84,000. राइट, कम टू द नेक्स्ट. यस, अगला भी सोचने वाला था. गुड्स विड्रॉन फॉर पर्सनल यूज कॉस्ट दे रखी है 6,000, सेलिंग प्राइस दे रखा है 6,000. जो चीज प्रोप्राइटर अपने घर के यूज के लिए बिजनेस में से लेके जाएगा उसे ड्रॉइंग्स कहते हैं, बट ड्रॉइंग्स आर ऑलवेज टू बी रिटर्न इन कॉस्ट. सेलिंग प्राइस यू विल इग्नोर. सो 6,000 से आप अपना स्टॉक कम कर दीजिए. कैश हो गया आपका 5,000 से, सॉरी 5,000 इज कॉस्ट. सो स्टॉक हो गया आपका 45,000. यहां तक टोटल सबका सेम आया 79,000. क्रेडिटर्स 40,000. रेंट पेएबल 6,000, ये सेम रहा 46,000. और ड्रॉइंग्स कैपिटल में से भी माइनस होती हैं भाई. सो कैप वॉज 38,000 माइनस ड्रॉइंग्स, दैट इज 5,000, दैट कम्स टू मी 33,000. 33,000 प्लस, सॉरी दिस इज 33 प्लस 46, 79,000. अगला बहुत आसान था, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. कैपिटल में ही प्लस, कैपिटल में ही माइनस. एसेट सेम रहेंगे, लाइबिलिटी सेम रहेंगी. वेरी इजी इट वॉज. नाउ लेट मी पास द जर्नल एंट्रीज ओवर हियर. 17 क्वेश्चन. जर्नल का फुल फ्लेज क्वेश्चन बनाना था. हर ट्रांजेक्शन की नरेशन लिखनी थी. जिसने नहीं लिखी उसके मार्क्स कटे. कईयों ने साथ में प्रीफिक्स 2 ही नहीं लिखा क्रेडिट आइटम्स के साथ. यू आर सपोज टू राइट एंड ऑल द जर्नल एंट्रीज वर वेरी इजी. डेट मैंने नहीं दे रखी थी तो सीरियल नंबर लिखिए. Who started business? Ankur and Sons started business. So that will be capital. Cash account debited to capital account. He started business with rupees 1 lakh. So write the amount over here. Being business started with cash or being capital brought in to the business. कोई भी narration लिख लीजिए, दोनों wording ठीक है. अमित से सामान खरीदा तो कैश में थोड़ी ना खरीदा. रूल सिखाया हुआ आपको, जब कभी भी सेल और परचेज के टाइम पे पर्सन का नाम है, पर्सनल अकाउंट है, वी अज्यूम द ट्रांजैक्शन इज और वी आर सपोज टू टेक द ट्रांजैक्शन ऑन क्रेडिट. मैक्सिमम बच्चों ने ठीक करी एंट्री, बट कईयों ने लिख दिया परचेज टू कैश. गलत.
purchases to Amit aayega, being goods purchased on credit. Purchases account debited to Amit. Personal account ke saath chahiye account word na likho, you can miss, you can skip. 20,000. Kehta upar wale saman ka half, that is 10,000. Agli entry mein maine becha 20% profit pe. 10,000 ka 20% profit means 2,000. मीन्स 10,000 का सामान मैंने 12 में बेचा है, कहने को तो 2,000 प्रॉफिट है, अकाउंटिंग इक्वेशन ये कहती है, लेकिन ये जो 2,000 प्रॉफिट है वी नेवर शो इन द जर्नल एंट्री. जर्नल एंट्री में सीधा मैंने सेल की एंट्री करनी है. 10,000 का सामान 12 में बिका, कुछ नहीं कहा तो कैश में बिका, एंट्री आएगी कैश अकाउंट डेबिटेड टू सेल. कहीं उन्हें प्रॉफिट को क्रेडिट कर दिया, वो गलत है. प्रॉफिट कभी भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एज सच शो नहीं करते. Profit is always to be calculated at the last by preparing profit and loss account, right? So सीधा आपने सेल की एंट्री करनी है. Being goods sold, yes, at 20% profit. अगली दोनों एंट्रीज बहुत आसान थी. मशीनरी खरीदी और सप्लायर का नाम लिखा है इसलिए क्रेडिट पे खरीदी है. मशीनरी अकाउंट डेबिटेड टू दिलप्रीत एंड सन्स, ये भी मैक्सिमम बच्चों ने ठीक किया. दिस इज मशीनरी अकाउंट डेबिटेड टू दिलप्रीत एंड सन्स 5 लाख. यहाँ पे अमाउंट गलत लिख दी, कईयों ने जीरो कम लिखी, एक तो गलत हो गई कैलकुलेशन. फिर इस मशीनरी के ऊपर डेप्रिसिएशन लगाना है 10%. डेप्रिसिएशन बीइंग एन एक्सपेंडिचर डेबिट होता है और मशीनरी क्रेडिट होगी. डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिटेड टू मशीनरी, एसेट की वैल्यू कम होती है. 5 लाख का 10% 50,000. कईयों ने इस एंट्री को 4.5 लाख से किया और बहुतों ने 50,000 से किया. बीइंग मशीनरी डेप्रिशिएटेड एट द रेट ऑफ 10%. सो दिस वॉज योर ओवरऑल पेपर. अब आपकी तरफ से मेरे को नहीं लगता कोई क्वेरी होनी चाहिए. ईच एंड एवरी पॉइंट विच कंफ्यूज यू इन द पेपर दैट आई डिस्कस विद यू थॉरली. एनी अदर डाउट टू एनी वन, किसी के स्कोर में कोई डाउट हो कि मेरा को कम क्यों मिले हैं मार्क्स या मैम मेरी क्या गलती थी इस क्वेश्चन में, दैट यू कैन पर्सनली आस्क. ठीक है, आई विल बी रिप्लाइंग यू बाय सेंडिंग यू द वॉइस. यस हिमांशु, हाँ जी हिमांशु जी बोलिए. पिक क्यों नहीं लगाई आज? गुड मॉर्निंग मैम. गुड मॉर्निंग, बोलो. स्कोर कम है आपका एक्सपेक्टेशन से? बोलो मैम. रेंट एंड पेबल क्या के साथ क्या होता है? दोबारा बोलो क्या क्या होता है मैम? रेंट एंड रेंट पेबल इन अकाउंटिंग. रेंट आउटस्टैंडिंग. रेंट पेबल मींस रेंट आउटस्टैंडिंग, अभी पे करने वाला है. पेबल मींस वी हैव नॉट पेड इट येट. जो लिखा है रेंट पेड मींस वो एक्चुअल एक्सपेंडिचर है. रेंट पेबल इज रेंट इज येट टू बी पेड. करवाई हुई है आपको अकाउंटिंग इक्वेशन में आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस की ट्रीटमेंट. Outstanding expenses are always your liability and it's to be deducted from capital. हाँ जी बोलो बेटे. Speak now. मैम ये अगर combine होगा rent pay, अगर combine होगा rent paid and rent payable. हाँ तो rent minus होगा. Combined ऐसे नहीं है, आपने दोनों के treatment तो अलग अलग करनी है. Rent paid cash में से minus होना है, rent payable cash में से minus नहीं होगा क्योंकि अभी pay ही नहीं हुआ. जो pay नहीं हुआ उसे liability बना दीजिए, लेकिन दोनों ही capital में से minus होंगे. क्योंकि खर्चा हो गया है तो भी कैपिटल में से माइनस होता है, होने वाला है तो भी कैपिटल में से माइनस होता है. सो बोथ द एक्सपेंसेस आर टू बी डिडक्टेड फ्रॉम कैपिटल, बट वन एक्सपेंस इज येट टू बी पेड तो उसे लायबिलिटी बनाइए. व्हाटएवर एक्सपेंस यू पेड उसको कैश में से माइनस करिए. ठीक है, तीन जगह आएगी ट्रीटमेंट. डन? यस. एनी अदर डाउट? नो. कंफ्यूजन टू एनीवन? डू यू वांट टू आस्क एनीथिंग? सो वी विल प्रोसीड टू द नेक्स्ट. Let me check the time first. Let's see the next journal entries we were doing, right? I assume कि आपने पेपर में तैयारी करी है तो आपको सारी journal entries पहले वाली 10 आती हैं. मैंने bad debts तक करवाया हुआ है आपको. Let's see the next case of journal entry. बैड डेट्स रिकवर तक हो चुका है. एम आई राइट? एक्सपेंसेस ऑन परचेज एंड सेल पेज नंबर 4.22.
expenses on purchase and sale. Let's begin that. Expenses on purchase and sale. क्या मतलब है उसका? Let's see. आपने सामान खरीदा, अब उस सामान को अपने गोडाउन तक लेके आना है, अपनी शॉप तक लेके आना है, तो रास्ते में आपको सामान को लोड करवाने का, रिक्शा ऑटो रिक्शा में सामान आया या ट्रक या टेम्पू में सामान आया, उसे हम फ्रेट बोलते हैं, ठीक है, या कैरेज इनवर्ड बोलते हैं. सो व्हेनेवर यू आर परचेसिंग समथिंग एंड यू पे द रेंट फॉर ऑन द वे, रेंट नहीं बोलेंगे उसे, फ्रेट बोलेंगे. सामान को लेके आने का रास्ते का किराया जब आप पे करोगे, so that is also to be debited separately, right? That is what expenses on purchase. I am writing an example. Goods purchased and cartage paid. सामान खरीदा for example 50,000 का और 1,000 कार्टेज है. कार्टेज का मतलब पैकिंग वगैरह का, बॉक्सेस में रखना सामान, ठीक है. तो आपने 50,000 का सामान खरीदा और 1,000 कार्टेज का पे किया. सबको पता है जब सामान खरीदते हैं तो एंट्री आती है परचेसेस अकाउंट डेबिटेड. जो कार्टेज पे किया है दैट इज आल्सो टू बी डेबिटेड सेपरेटली. कार्टेज पे या ओनली कार्टेज अकाउंट डेबिटेड, डेबिट ऑल एक्सपेंसेस नॉमिनल अकाउंट टू व्हाट कैश, अगर कैश में पेमेंट करी है, अगर चेक दिया है तो टू बैंक, राइट. सो दिस थिंग यू हैव टू कीप इन योर माइंड व्हिच वी कॉल एक्सपेंसेस ऑन परचेसेस. 50,000 परचेसेस हैं, 1,000 का आपका रास्ते का खर्चा हुआ, पैकिंग वगैरह का, सामान को भेजने का, आपके सप्लायर ने आपसे चार्ज किया, दैट इज 51,000. आपको टोटल खर्चा कितना बियर करना पड़ा? 51,000. सिमिलरली व्हेन यू सेल द गुड्स and you appoint your sales persons, आप अपने sales person को commission देते हो, so उसको क्या से बनाया उसमें? Let me write that goods sold and sales commission paid. जिन बंदों के through आपने सामान बेचा उनको आप commission देते हो. आपने बहुत बार सुना होगा उसने उस client के साथ deal किया तो उसे commission मिली, उसे बोलते हैं sales commission. So how we will be passing that entry? Goods sold for cash rupees 8,000, जो आपकी बुक में बनाई एग्जाम्पल में वही लिख रही हूँ, एंड सेल्स कमीशन पेड ₹320. आप जरा प्रैक्टिकल होके सोचिए, हमारी सेल कितने की हुई? पहले कैश आया, कैश अकाउंट डेबिटेड टू सेल्स 8,000, फिर कैश गया, लेकिन किस खर्चे के कारण गया? कमीशन के कारण. सो डेबिट ऑल एक्सपेंसेस नॉमिनल अकाउंट कहता है. अगली एंट्री में कमीशन अकाउंट डेबिटेड टू कैश, दैट इज फ्री. सो सेल के टाइम पे जो खर्चा है उसकी अलग एंट्री करनी है, परचेज के टाइम पे जो खर्चा है उसको परचेजेस के साथ ही डेबिट कर देना है. So this is a topic we covered, that is what expenses on purchase and sale. I am repeating, when you buy the goods and you pay the on way expenses, raaste ke kharche aap pay karte ho, so that expenses are to be debited separately with purchases account. Entry banegi purchases account debited, either he will be calling it freight or he will be calling it carriage inward or he will be calling it cartage. So that types of expenses we are debiting to cash or to bank. And whenever you sell the goods and your sales person, they are charging commission from you, you are paying commission to them, then entry for commission you will be passing separately. This entry we can't merge. Why? Yahan pe cash aa raha hai, yahan pe cash ja raha hai. So ye dono entries merge nahi ho sakti. So that's why we have to pass two separate entries at the time of purchase of goods. Ye humne entry kari hai purchase and sale of goods. But the whole scene will get changed when you purchase assets and you pay on the way expenses. Purchase of assets. मान लो आपने अपने ऑफिस में एसी लगवाया 70,000 का और उसका इंस्टॉलेशन का चार्ज आया 2,000. तो ये जो एसेट की परचेज के ऊपर खर्चा होगा ये इसकी कॉस्ट में एड हो जाएगा.
इंस्टॉलेशन यू विल नॉट बी राइटिंग सेपरेटली, आप सीधा लिखेंगे एसी एयर कंडीशनर अकाउंट डेबिटेड या एसेट अकाउंट डेबिटेड या ऑफिस इक्विपमेंट अकाउंट डेबिटेड टू कैश. यू विल नॉट बी राइटिंग installation expenses separately, but in case of purchase of goods and services we name them separately. ये मैं practical की help से भी समझा सकती हूँ. For example, आपने घर में furniture लिया, drawing room का पूरा furniture change किया and it costed rupees 1,30,000 to you. Table, sofas and so many other things, decors you just bought and that cost rupees 1,30,000. अब heavy material था, एक पूरे ट्रांसपोर्ट मोड के थ्रू आया और उसने भी 2000 लिया. आप हमेशा ये बोलेंगे कि मेरा फर्नीचर टोटल मेरे को 132 का पड़ा. ठीक है, मींस दैट 2000 यू एड अप टू द कॉस्ट ऑफ फर्नीचर. सेम इज द केस हियर, व्हेन यू बाय एनी टाइप ऑफ द एसेट उसको लेके आने का खर्चा, चढ़ाने का, उतारने का खर्चा, वो आपकी कॉस्ट में क्या हो जाता है, एड हो जाता है. बट इट इज नॉट सो इन केस ऑफ परचेज ऑफ गुड्स, राइट. इन दैट केस वी शो द एक्सपेंसेस सेपरेटली. So time is running out. I am going to end up. Rest of the things we will continue by tomorrow. Now you all have your regular classes. And one thing more, you have to send your consent form either of yes form or in no form. All are supposed to send the consent form. ठीक है? Yes है तो भी ठीक है, no है तो भी ठीक है. We are just compiling the data so that we can make the arrangement whosoever are coming to school. Right?